भाई आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं 6283 बोर्ड का एम्पलीफायर। उसके साथ में हम 8403 बोर्ड भी लगाएंगे और उसके साथ में मैं एक बेस ट्यूब भी लगाऊंगा। तो 6283 बोर्ड हमारा चलता है 12 वोल्ट से और बेस ट्यूब भी 12 वोल्ट से चलती है। लेकिन 8403 जो बोर्ड है हमारा, उसके साथ हमें 5 वोल्ट का सप्लाई लगाना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पर 7805 की 2 IC एक ही हीट सिंक पर लगाया हूँ। एक IC का मेरा मिड का लेग टूट चुका है तो मैं उसे ग्राउंड रखता है वो। और हमारे साथ ये BT पैनल और कुछ पोटेंशियल मीटर भी लगेंगे। तो और इसके साथ में हमें लगेगा एक कैबिनेट मेरे पास घर पे पड़ा था, आप कोई भी लगा सकते हो। नहीं भी लगाए तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, लेकिन आप लगाए ना। तो कैबिनेट को रखते हैं साइड में और चलते हैं इसके कनेक्शन पर। तो 6283 बोर्ड हमारा 12 वोल्ट से चलता है। उसके लिए आपको यहाँ पर सबसे बड़ा कैपेसिटर 25 वोल्ट 2200 UF का कैपेसिटर है। उसके जो हमारा माइनस का लेग होता है, इसके जो उस साइड में हमें मिलती है पट्टियाँ। तो पट्टी के साइड जो हमारी माइनस लेग होगी, वहाँ पर हमें माइनस पावर सप्लाई लगाना है और दूसरी साइड में हमें पॉजिटिव पावर सप्लाई लगाना है, यानी प्लस। अब आते हैं इसके ऑडियो के कनेक्शन पर। तो ये जो आपकी पिन दिख रही है, ये हमारी लेफ़्ट साइड की हो गई और दूसरी हमारे राइट साइड की हो गई। और सेंटर की जो पिन है वो हमारी ग्राउंड हो गई। तो ये हमारे ग्राउंड हो गए। और उसके साथ में यहाँ पर ये देखिए हमारा लेफ़्ट स्पीकर हो गया। जो हमारे जो कैपेसिटर है, इसका नेगेटिव पिन लगानी है आपको। छोटे जो कैपेसिटर होते हैं उसकी नेगेटिव वाली पिन। तो देख सकते हो ये एक कैपेसिटर हमारा राइट के लिए होगा और दूसरा कैपेसिटर हमारा लेफ़्ट के लिए होगा। तो आपको यहाँ पर पिन फाइंड करनी है और इस बोर्ड पर सारे कनेक्शन लिखे हुए रहते हैं। ये बोर्ड हमारा 5 वोल्ट से चलता है, +5 वोल्ट -5 वोल्ट। और ये हो गए हमारे लेफ़्ट राइट और ये लेफ़्ट राइट स्पीकर। तो चलिए इसके कनेक्शन करते हैं। कनेक्शन करने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगा एक पैनल। ये पैनल को मैंने इसके साथ के बोर्ड में कनेक्ट कर दिया है। अब मैं इसके कनेक्शन करने वाला हूँ। तो कनेक्शन करने से पहले हमें चाहिए होगा यहाँ पर 3 तरीके के लेफ़्ट और राइट ऑडियो आउटपुट, जो कि उनमें एक ही सिग्नल चलना चाहिए। तो हमारे पास तो सिर्फ 2 ही है, तो इसलिए हम एक सर्किट बनाने वाले हैं। उस सर्किट को बनाने के लिए हम यहाँ पर 3 रजिस्टर का यूज़ करेंगे। 3 रजिस्टर के एक लेग को हम तीनों को कॉमन कर देंगे और वहाँ पर हम ऑडियो इनपुट दे देंगे। और जो दूसरे हमारी साइड होती है, वहाँ पर हम 3 तरीके के ऑडियो आउटपुट ले सकते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर सोल्डिंग कर देता हूँ दोनों को और इसको BT पैनल के अंदर हम कनेक्ट कर देते हैं। एक्स्ट्रा के लेग हम सबसे पहले काट देते हैं, बाद में इसे हम BT पैनल के साथ सोल्ड कर देंगे। तो अभी मैंने यहाँ पर BT पैनल ले लिया है, तो उसके ऑडियो आउटपुट लेफ़्ट और राइट के साथ में हम इसे सोल्ड कर देंगे। अभी मैंने इसकी सोल्डिंग को कंप्लीट कर दिया है। तो अभी हमारे पास हो गए टोटल 6 तरीके के, 3 लेफ़्ट और 3 राइट के ऑडियो आउटपुट, जो कि हमारे लिए काफ़ी है। तो इसे मैं यहाँ पर कैबिनेट के अंदर फिट कर देता हूँ सामने से और मैं यहाँ पर एक पोटेंशियल मीटर लगा देता हूँ। पोटेंशियल मीटर को लगाने के लिए उसकी पिन नंबर 3 जो होती है हमारी, उसे हमें शॉर्ट करना होगा, क्योंकि वो हमारी ग्राउंड पिन रहेगी। तो उसे मैं शॉर्ट करके यहाँ पर सोल्डिंग कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर तीनों पोटेंशियल मीटर को एक जैसे ही शॉर्ट करके रखा है, क्योंकि मैं यहाँ पर कोई भी बास ट्रेवल बोर्ड नहीं लगाने वाला हूँ। सारे में ऑडियो ही रहेगा सिर्फ। तो इसके साथ में हमें एक 6283 बोर्ड, एक 8403 और एक बेस ट्यूब के लिए ये एक्स्ट्रा के कनेक्टर्स, जो मैंने RCA कनेक्टर्स लगाए हैं। आप MP3 वाले जो होते हैं 3.5 mm का जैक, वो भी लगा सकते हो। तो इसके कनेक्शन कैसे करते हैं, इसका जो ब्लैक कलर का वायर होता है हमारा, वो हमारा ग्राउंड होता है। तो ग्राउंड की पिन हमें पोटेंशियल मीटर के ग्राउंड पिन में लगा देनी है और एक एक्स्ट्रा वायर लेकर हमें पैनल से इनपुट देनी है। तो इसकी जो ग्राउंड पिन होती है वो हमारी ग्राउंड में लगेगी, जो सेंटर की पिन होती है वो हमारे एम्पलीफायर में लगेगी और बेस ट्यूब में लगेगी। और जो हमारी फर्स्ट नंबर पिन होती है वो हमारी पिन में रहेगी इनपुट। आपको ध्यान रखना है, ऐसा ही सीक्वेंस लगाना है। अगर आप उल्टा सीधा करते हो तो आपका एम्पलीफायर में ऑडियो थोड़ा कम आ सकता है या फिर हमिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको यहाँ पर हमिंग की प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आप मैंने दिखाए वैसे कनेक्शन करते हो तो अभी हमारे कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं और इसके अंदर में हमें कैबिनेट के अंदर इसे कस देना है। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले ग्राउंड का वायर कनेक्ट कर देता हूँ, बाद में मैं इसके कनेक्शन कर दूँगा। ग्राउंड का वायर आपकी पूरी बॉडी में रहेगा तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके अंदर एक छोटा सा पीस होता है एक्स्ट्रा, वो यहाँ पर आपको पहले कट कर लेना है, बाद में ये आपका बिट पाएगा, वरना ये हम फिक्स नहीं हो पाएगा और ये हिलता रहेगा। तो यहाँ पे हमने पक्का कर दिया है इसको। यहाँ पे मैं प्लाई की मदद से पूरा टाइट कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने तीनों भी पोटेंशियल मीटर को कस कर सामने से उसमें 4 स्क्रू लगते हैं, तो मैं यहाँ पर 4 स्क्रू भी लगाऊंगा
और उसके सामने हमें नॉब भी लगानी पड़ेगी। इसके साथ कैबिनेट के साथ में मुझे नॉब मिले थे, तो मैं यहाँ पर 4 फटाफट से नॉब लगा देता हूँ। तो अभी हमारे कनेक्शन पर आते हैं। तो ये जो हमारे कनेक्शन है, ये हमारे सारे के सारे ऑडियो आउटपुट के कनेक्शन रहेगी, जो हमारे एम्पलीफायर के इनपुट में जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर जो ऑरेंज कलर का वायर है वो मैंने यहाँ पर ग्राउंड के लिए लगाया है, और दूसरे में जो है वो हमारा जो ग्रे कलर का वायर है वो हमने ग्राउंड पे लगाया है। तो यहाँ पर हम कनेक्शन कर देते हैं सबसे पहले। तो इसके अंदर हमें यहाँ पर मैंने लेफ़्ट और राइट के कनेक्शन कर दिए और ग्राउंड का भी कनेक्शन अच्छे से कर दिया है। आपको ध्यान रखना है कि ग्राउंड का कनेक्शन आपको हटाना नहीं है, वरना आपको हमिंग की प्रॉब्लम बहुत आ सकती है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले कनेक्ट कर देता हूँ, और इसके साइड में ही हमें एक ग्राउंड का वायर मिल जाता है। तो यहाँ पर आप किसी भी सर्किट के ऊपर ग्राउंड का कनेक्शन कर सकते हो, वैसे कोई टेंशन वाली बात नहीं रहती। अब ये जो हमारे 2 आईसी थे हमने पहले लिए थे, इसके हमें आउटपुट और इनपुट पिन को शॉर्ट कर लेना है, यानी कि हमें इसे इस आईसी को पैरेलल में लगाना है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले लगा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर सोल्डिंग कर ली है। अब इस सोल्डिंग के बाद ये जो हमारी लंबी सी लेग है ये हमारी इनपुट की लेग होगी, और जो ऊपर की साइड में लेग है वो हमारे आउटपुट की लेग होगी। तो मैंने यहाँ पर इसे स्क्रू से कस दिया है। बाद में मैं यहाँ से आउटपुट ली और ग्राउंड भी लगा दिया, और ये हमारा इनपुट का वायर होगा, तो ये हमारा ग्राउंड, और उसके अंदर इनपुट भी लगा दी। तो अभी मैं इसको इनपुट सीधा 6213 से बोर्ड के अंदर से ही दूंगा। तो यहाँ पर मैंने कैपेसिटर की पोलैरिटी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर मैंने इनपुट कर दिए है, और यहाँ पर कनेक्शन कंप्लीट होने के बाद हम उसी के ऊपर कनेक्शन दे देंगे। इसी के साथ साथ हम यहाँ पर स्पीकर के भी वायर कनेक्ट कर देंगे। स्पीकर के वायर मैंने पहले जैसे बताए थे वैसे ही कनेक्ट करने हैं आपको, और आपका जो एक स्पीकर के अंदर दोनों एक वायर आपको शॉर्ट कर देना है, दोनों में से एक को, और वो वायर हमारा ग्राउंड पे आएगा, बाकी दूसरा हमारा लेफ़्ट और तीसरा हमारा राइट पे आ जाएगा, सेम हमारे एम्पलीफायर के इनपुट की तरह। तो यहाँ पर मैं पहले सोल्डिंग कर देता हूँ। तो अभी मेरी सोल्डिंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है, और इसे मैं यहाँ पर टाइट कर देता हूँ स्क्रू की वजह से अच्छी तरीके से। तो इसके अंदर हमारा पहले अब पावर सप्लाई रह गया। पावर सप्लाई लगाने से पहले मैं यहाँ पर बीटी पैनल के लिए एक और 7805 लगा लेता हूँ, और इसकी इनपुट भी मैं यहाँ पर 6283 बोर्ड से ही दूंगा पावर सप्लाई इसके अंदर। तो आप अगर चाहो तो अपना 8403 बोर्ड के साथ भी बीटी पैनल को कनेक्ट कर सकते हो, लेकिन जब आप आवाज़ बढ़ाओगे तो हमारा बीटी पैनल के अंदर वोल्टेज फ्लक्चुएशन की वजह से पैनल आपका कनेक्ट नहीं हो पाएगा अच्छे से, या फिर आपको ऑडियो फटने की दिक्कत आ सकती है। तो मैं यहाँ पर 8403 के अंदर स्पीकर के कनेक्टर लगा दे रहा हूँ, और ये मैं इसी बेस ट्यूब के साथ में यहाँ पर मैं बाहर निकाल देता हूँ इसको। तो अभी मैंने यहाँ पर इसे लगा दिया है। तो अब मैं यहाँ पर आईसी के ग्राउंड पिन को कनेक्ट कर दे रहा हूँ। तो मेरे कनेक्शन यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं, और ये हमारा होगा पावर सप्लाई इनपुट, जो कि हमारा 12 वोल्ट रहेगा। फाइनली दोस्तों हमारा यहाँ पर एम्पलीफायर कंप्लीट हो चुका है, और मैं इसके अंदर एफडीएफ बोर्ड के पीस कट करके लगा दे रहा हूँ। अब आते हैं हमारे बेस ट्यूब के कनेक्शन के ऊपर। बेस ट्यूब को हमें स्टार्ट करने के लिए रिमोट और +12 वोल्ट की जो पिन होती है उसे हमें शॉर्ट करना होगा। तो मैं यहाँ पर वायर का पीस कट करके वहाँ पर लगा दे रहा हूँ, और +12 वोल्ट पे मैं यहाँ पर रेड वायर को कनेक्ट कर दे रहा हूँ, और ब्लैक वायर को मैं GND पे लगा दे रहा हूँ। ये हमारा मिनिमम 25 एम्पियर चाहिए होगा। तो मैं यहाँ पर आवाज़ कम रखने वाला हूँ, तो इसके लिए मैं यहाँ पर 18 एम्पियर का भी पावर सप्लाई चल जाएगा। मैं यहाँ पर CPU का PSU जो होता है हमारा पावर सप्लाई, वो लगा रहा हूँ इनपुट के लिए। तो आप कोई सा भी पावर सप्लाई लगा सकते हो। तो अभी हमारे ऑडियो इनपुट के कनेक्शन रहेंगे। तो मैं यहाँ पर RCA केबल से इनपुट देने वाला हूँ, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था। तो RCA केबल मैं यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ। आप कोई से भी पॉइंट पर लगा सकते हो, दोनों पॉइंट एक ही होते हैं हमारे। तो आप चाहे तो यहाँ पर 3.5 mm की जैक से भी इनपुट दे सकते हो, लेकिन मेरे पास अभी फ़िलहाल नहीं है वो, तो मैं RCA केबल से ही काम चलाऊँगा। और RCA केबल से बहुत अच्छी ऑडियो क्वालिटी भी आती है। तो इस एम्पलीफायर के ऊपर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, जिसमें आपको इसे कैसे तरीके से चलाना है वो मैं आपको बता दूंगा, और उसी टॉगल का क्या काम होता है
उसके पोटेंशियल मीटर की क्या वैल्यू रखनी है वो भी मैं आपको बाद में बता दूंगा। ये भी देखो मेरे पास फैबटेक कंपनी की 4800 वाट पीक पावर की बेस ट्यूब है। ये मेरी 10 इंच 200 वाट RMS पावर में आती है और इसके साथ में ये मैं यहाँ पर 2 इंच के स्पीकर लगा दे रहा हूँ और इसके साथ में मैं यहाँ पर 4 इंच के स्पीकर भी लगा दिए हैं, लेकिन वो दूर है इसलिए मैं आपको यहाँ से दिखा नहीं पाऊँगा। तो चलिए इसको ऑन करते। ये देखिए हमारा ऑन हो चुका है। तो इसे मैं ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेता हूँ फ़ोन के साथ। दोस्तों टेस्टिंग देखने से पहले आप अपने फ़ोन को हेडफोन से कनेक्ट कर लेना।